गाइस नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर जिसका नाम है टेक्निकल मॉन्क। आज हम बनाने जा रहे हैं एक हेल्पिंग हैंड जो सोल्डरिंग में हेल्प करता है। इसे बनाना बहुत ही इजी और सिंपल है, तो चलिए शुरू करते हैं। हेल्पिंग हैंड बनाने के लिए हमें चाहिए एक लकड़ी का टुकड़ा, एक 40 सेंटीमीटर लंबा एल्युमिनियम का वायर, 2 एलिगेटर क्लिप्स। आप ये नया भी ले सकते हैं या फिर आप पुराना ले सकते हैं किसी भी इन्वर्टर रिपेयरिंग शॉप से। और चाहिए हमें 2 स्क्रूज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस उम्मीद है कि आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।